मैं तेल पीछे मिट्टी का तेल पा ला इंडिया में ना टोटे हुए इंडिया में ग्रेवी है फुटो में क्या बहुत ज्यादा पे है रहना है वीडियो की पता है कि कह रहे हैं थोड़ा बनी हुई आ इंडिया के ਵਿੱਚ तो कह रहे अपनी बहू की टोटे टोटियां ਦਾ ਮਾਸਟਰ ਹੈਗਾ ਅਸਲ ਵੇਖ ਤੂੰ ਤੜਾ ਤੂੰ ਅੰਦਰ ਨੂੰ ਜਾਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਾਣਾ ਪਾਣੇ ਦੇ ਬਾਅਦ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਕਿੱਥੇ ਟੋਟੇ ਇੰਡੀਆ ਦੇ ਭਾਈ ਥੋੜਾ ਮੈਂ ਤੇ ਯਾਰ ਆਪਣੀ ਨੂੰ ਭੈਣ ਦੇ ਕੋਲੇ ਦੇ ਨਸ਼ੇ ਦੀਆਂ ਨਸ਼ੇ ਦੇ ਗਏ ਉਹ ਪੀ ਲਈਏ ਥੋੜਾ ਯਾਰ ਹੈ ਉਹ ਕੀ ਘਾੜ ਦੀ ਗੱਲ ਘਾੜ ਹੈ ਇੰਦੀ ਤੇ ਸਾਫ ਕਰ ਲੈ ਉਹਨੂੰ ਇਹਦਾ ਬੜਾ ਸਾਫ ਕਰ ਲਿਆ ਮੈਨੂੰ ਵੀ ਗੱਲ ਹੈ ਬੁੱਢਾ ਹੋ ਗਿਆ ਮੇਰਾ ਬੁੱਢਾ ਹੋ ਗਿਆ Aku terima lagi. बंद कर बैठ लूज नहीं रहने दे बैठ लूज छोटा गाड़ी के लिए आगे चल चला दे चला
जी दोस्तों, जैसा कि ये स्क्रैप आ गई है ना साकिब साहब, इधर अपनी नजर कराओ जरा। पूरा बाल खराब हो गया। इसको हमने रिपेयर किया, इसका तकरीबन सब कुछ ही ख़राब है, लेकिन उनकी डिमांड थी कि कंप्रेसर को सिर्फ सही करें और नो रिटर्न वाल नया लगाएं, तो हमने इस मुताबिक कंप्रेसर और नो रिटर्न वाल ही नया लगाया है। बाल देख रहे हैं। और ये देखें हमारे साकिब भाई, जी 2 बज गए हैं, भाई से अभी तक एक टैंकी नहीं हुई। भाई जरा आपने शक्ल ऊपर कीजिएगा, पागला करा। लगना, छोटा लगना ही। लीडर छोटा लगना ही, छापड़ भी पिया ही अंदर। ये देखेंगे कि इस टाइम ऑटो ट्रिप हो गया है।